अस्सलाम वालेकुम जी। तबीयत ख़राब हो गई है और एक दो दिन से पहले भी थी, फ्लू की वजह से, कफ की वजह से। तो आज थोड़ी तबीयत ज़्यादा ख़राब थी तो वीडियो नहीं बना सका। तो मैंने कहा चले यार आप लोगों को बता दें, आप लोग भी कहेंगे कि यार फिर वीडियो नहीं आई। तो अभी ये ग्रीन टी पी रहे हैं, तो मेडिसिन भी ली है, देखते हैं कि कोई असर करती हैं। आप लोग दुआ कीजिएगा कि जल्द से तैयारी हो।